तापाड़िया कंपनी का हैमर ड्रिल बिट बहुत ही पॉपुलर बनते जा रहे, बहुत ही बढ़िया है। बहुत सारे यूट्यूबर बढ़िया जानकारी भी शेयर करते हैं। तापाड़िया कंपनी का जो ड्रिल बिट होता है बढ़िया नहीं होता है। वीडियो में सभी डिटेल्स को शेयर करेंगे। तापाड़िया कंपनी बीट देखने के लिए बढ़िया होता है। बीट के अंदर इस तरह का एक कटिंग देखने को मिलते हैं। वीडियो में सभी डिटेल्स को शेयर करते हैं। देखिए, बीट में अंदर एक लाइनर देखने को मिलते हैं। माकीटा बॉस कंपनी का अंदर इस तरह का कटिंग देखने को नहीं मिलते। क्यों नहीं कटिंग देखने को मिलते, डिटेल्स जानकारी शेयर करते। तापाड़िया कंपनी बीट बढ़िया मेकिंग किए, लो प्राइस में बीट को मेकिंग किए, प्लस बीट मेकिंग किए। प्लस बीट बढ़िया होता है, बढ़िया से वर्किंग करते हैं। माकीटा बॉस कंपनी का अंदर भी प्लस बीट मिलते हैं, महंगे होता है। कंक्रीट के अंदर स्टील रॉड, आयरन रॉड आने पर बीट लॉक हो जाता है, कटिंग नहीं कर पाते। बढ़िया से कटिंग करने के लिए कंपनी इस तरह का बीट मेकिंग करते, महंगे में आते, बढ़िया क्वालिटी भी होता है। तापाड़िया कंपनी ड्रिल बीट मेकिंग कर रहे। कंपनी टूल्स मेकिंग नहीं किए हैं, ड्रिल मेकिंग नहीं किए हैं। ड्रिल कैसे वर्किंग करते कंपनी कुछ भी जानकारी नहीं होता है। ड्रिल बीट मेकिंग कर रहे, ड्रिल बीट सभी यूज करते, पॉपुलर होता है, बहुत ही प्रॉफिट मिलेंगे। कंपनी बीट मेकिंग कर रहे। ड्रिल बीट के अंदर इस तरह का कटिंग देखने को मिलते, डस्ट बढ़िया से बाहर हो जाए। तापाड़िया कंपनी जो बीट को मेकिंग की उसमें डस्ट को बढ़िया से बाहर करने के लिए उसमें फिटिंग नहीं बनाया है। क्यों नहीं बनाया, हम आपसे सवाल करते, कंपनी को पूछो। जो भी बढ़िया ब्रांडेड कंपनी होता है, हिल टी, मिलोकी, मेटाबो, माकीटा, डिओल्ड, बॉस, जो भी बढ़िया ब्रांडेड कंपनी होता है ड्रिल मेकिंग करते हैं। ड्रिल के बारे में कंपनी को जानकारी होता है, ड्रिल बीट वर्किंग के बारे में भी जानकारी होता है। ड्रिल जब वर्किंग करते, कंक्रीट कटिंग करते हैं, कंक्रीट को बढ़िया से बाहर करने के लिए उसमें बढ़िया फिटिंग को बनाता है। बीट के अंदर डस्ट ना रहे, बढ़िया से बाहर हो जाए, बढ़िया से वर्किंग करे। ड्रिल के ऊपर लोड बहुत ही कम होना चाहिए। ड्रिल बीट लॉक होने पर ड्रिल में लोड आएंगे, ड्रिल डैमेज होंगे। कंपनी को जानकारी होता है, कंपनी इस तरह ड्रिल बीट को मेकिंग करते हैं। उसमें माइनस बीट हो, प्लस बीट हो। माइनस बीट भी बढ़िया होता है, उसमें बढ़िया से डस्ट बाहर करते, बढ़िया से वर्किंग करते हैं। अब माकीटा बॉस कंपनी का ड्रिल बीट यूज करना, माइनस बीट। तापाड़िया कंपनी का प्लस बीट यूज करके देखना, उसमें डस्ट बढ़िया से बाहर नहीं होंगे, ड्रिल के ऊपर लोड आएंगे, ड्रिल बीट जल्दी जल्दी डैमेज होंगे। बॉस माकीटा कंपनी माइनस बीट जल्दी डैमेज नहीं होंगे, डस्ट बढ़िया से बाहर करेंगे, काटिंग भी बढ़िया से करेंगे। तो आपको जो भी जानकारी शेयर करते हैं उतना बढ़िया जानकारी नहीं होता है। कंपनी ड्रिल बीट बहुत ही बढ़िया मेकिंग करते हैं। ड्रिल कंपनी खुद मेकिंग करते, बीट के बारे में वर्किंग खुद जानते हैं, इसलिए बढ़िया ड्रिल बीट को मेकिंग करते हैं।